दोस्तों क्या होगा अगर एक बुलेट प्रूफ कांच पर एक ट्रैक्टर को चढ़ा दिया जाए? क्या ये कांच सर्वाइव कर पाएगा या फिर टूट जाएगा? वैसे आप लोगों को क्या लगता है? चलिए इस ट्रैक्टर को इस बुलेट प्रूफ कांच पर चढ़ा कर देखते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना। ठीक दोस्तों वो टाइम आ चुका है जिसका आप लोगों को बेसब्री से इंतजार था। तो दोस्तों जैसे ही इस बुलेट प्रूफ कांच पर ट्रैक्टर को चढ़ाया गया तो कांच नहीं टूटा। ये कांच इतना मजबूत है कि ट्रैक्टर भी इससे कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर देना।